दोस्तों आज जो मेरे इस फिश के साथ हुआ है काफ़ी दर्दनाक एंड बुरा हुआ। ये जो फिश आप देख रहे हो ये मेरे साथ ऑलमोस्ट 6 मंथ से है। ये काफ़ी छोटा था, इसको मैंने खिला पिला के इतना बड़ा किया, लेकिन गाइस आज जो मैंने देखा एक्चुअली प्रेग्नेंट है और एग्स डिलीवर करने वाली थी, लेकिन गाइस देखो यहाँ पे ऊंड हो गया और वो डिलीवर नहीं कर पाई थी, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ। एंड गाइस ये रिवर फिश टैंक में था, तो मैंने सोचा कि इसको तुरंत सेपरेट करते हैं और एक वेल प्लांटेड सेटअप में रखते हैं जहाँ पे पूरा ऑक्सीजन मिले इसको और ये हील कर पाए। लेकिन मैंने देखा कि ये बहुत ज़्यादा तकलीफ में थी और स्लोली जब मैंने ऑब्जर्व करना शुरू किया तो एक तो एग्स तो निकल रहा था, लेकिन इसको बहुत तकलीफ हो रही थी और ऐसा लग रहा था कि ये मर ही जाएगी बहुत जल्दी। फिर क्या था, मैंने काफ़ी सारे आर्टिकल्स पढ़े और मैंने कुछ वीडियोस भी देखी यूट्यूब में। फिर मैंने इसको अपने हाथ में लिया और आप देख पा रहे हो गाइस ये निकल ही नहीं पा रहा था, स्टक हो चुका था, ऊंड हो गया था। भाई ऐसा तो किसी फिश के